ये तूफान वाला इलाका है। जिन जगहों में दुनिया के सबसे अजीब मौसम होते हैं, ये उनमें से एक है। यहाँ टॉर्नेडोज, थंडरस्टॉर्म्स और कटरीना जैसे हरिकेन आते हैं। 2005 में जब कटरीना तूफान आया था तो 280 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा चली थी। करीब 30 फुट ऊंची लहरें उठी और मौत और तबाही का डरावना मंजर देखने मिला। मेरे पास सर्वाइवल से जुड़े कुछ बुनियादी टूल्स हैं और मेरा कैमरा क्रू मेरे साथ होगा। मैं आपको दिखाऊंगा कैसे सर्वाइव करते हैं इस तूफानी इलाके में। चलिए चलते हैं।